भैया सिनेमा जाने का रास्ता किधर है? ये सीधा चल जा बेटा, कोने में जो बिल्डिंग दिख रहा है नया नया टकाटक, उसके बगल में सिनेमा। भैया सिगरेट फेंक दो ना, खांसी आ रही है। हाँ तो जाओ ना, सिनेमा जाना है ना। गोल्डन हाउस जाने का रास्ता किधर है? गोल्डन हाउस जाने का रास्ता किधर है? अंकल पहले सिगरेट फेंको, फिर बोलो ना। भैया सिनेमा जाने का रास्ता किधर है? ये विशाल गार्डन किधर है? विशाल गार्डन तो सिनेमैक्स किधर है? अंकल सिगरेट फेंक दो ना, खांसी आ रही है। भैया सिनेमैक्स जाने का रास्ता किधर है? सिनेमैक्स राइट में किधर भैया? राइट ही इधर। सिनेमैक्स का रास्ता किधर है? सिनेमैक्स बेटा यहाँ से सीधे जाओ, सीधे इधर आओ। अंकल जो बिल्डिंग अंकल सिगरेट बंद करो ना। हाँ जाओ उधर जाओ। ये विशाल गार्डन का रास्ता कहाँ पे है? भैया सिगरेट फेंक दो ना, मेरे को बहुत खांसी आ रही है। आप सीधा जाके राइट मार दो उधर। भैया शिवार गार्डन का रास्ता किधर है? सीधा जाना, ये सिग्नल है ना? किधर? ये सिग्नल दिख रहा है ना? ये सिग्नल दिख रहा है ना, रेड लाइट। हाँ बस वहीं पे है।